चंद लम्हे मेरे हर पहर आपका, चंद लम्हे मेरे हर पहर आपका, एक कोना मेरा और घर आपका, याद दिल से करोगे तो आ जाऊंगी, क्या बात है। याद दिल से करोगे तो आ जाऊंगी, मैं तो मेहमान हूँ ये शहर आपका, मैं तो मेहमान हूँ ये शहर आपका। और देखिए तारीफ तो सारा जमाना करता है, पर अगर एक वो शख्स जिससे आप बहुत प्रेम करते हैं वो आपकी तारीफ करे तो कैसा लगता है, सुनिएगा। हाल दिल का छिपाना नहीं आएगा, उम्र के किसी न किसी पड़ाव पर हमें प्रेम जरूर होता है, और जो लोग ये मानते हैं कि उन्हें कभी प्रेम नहीं हुआ वो झूठ कहते हैं। हाल दिल का छिपाना नहीं आएगा, कौन तुमसा तराना नहीं गाएगा, आज मुस्कान की तुमने तारीफ की, आज मुस्कान की तुमने तारीफ की, अब मेरा मुस्कुराना नहीं जाएगा, अब मेरा मुस्कुराना नहीं जाएगा। देखिए हम लोग लिखने वाले लोग हैं, हमारी डिक्शनरी में लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप जैसी चीजें नहीं होती हैं, क्योंकि हम अपने प्रेमी को पन्ने पर महसूस करना जानते हैं। जब हम पन्ने पर हथेली रखते हैं तो हमें हथेली महसूस होती है, जब हम शब्द पर हथेली रखते हैं तो हमें उंगलियां महसूस होती हैं। अब पंक्तियां सुनिएगा। तार दिल के हिले शायरी हो गई, तार दिल के हिले शायरी हो गई, तुझसे मिलकर गले हायरी सो गई, मैं तो बस्ती में रख कर खिलाई तुम्हें, मैं तो बस्ती में रख कर खिलाई तुम्हें, बीच रास्ते में ही डायरी खो गई, बीच रास्ते में ही डायरी खो गई। देखिए जाम किसी को भी अच्छा नहीं लगता है, मैं ट्रैफिक जाम की बात कर रही हूँ, पर कुछ सिचुएशन ऐसी होती है कि जब जाम अच्छा लगने लगता है। आज हम लोग आ रहे थे, हमें आने में बहुत देरी हुई, लगभग हम लोग 2 से 3 घंटे लेट पहुंचे यहाँ पर, हम लोग जाम में फंस गए थे। कब जाम भी अच्छा लगने लगता है, सुनिएगा कि बुरा अंजाम भी अच्छा लगेगा। वाह वाह करो, ऐसे ऐसे करने से नहीं होता है, बीच बीच में वाह वाह भी करना पड़ता है। बुरा अंजाम भी अच्छा लगेगा, गलत इनाम भी अच्छा लगेगा, तेरी गाड़ी फंसी हो सामने तो मुझे ये जाम भी अच्छा लगेगा। देखिए मेरा ये मानना है कि जब भी रिश्ते बोझ बनने लगे तो उन्हें जबरदस्ती निभाने से बेहतर उन्हें एक खूबसूरत मोड़ देकर छोड़ देना बेहतर है। जब भी हम प्रेम में होते हैं तो हम अपने प्रेमी से वादे करते हैं। मैंने भी अपने प्रेमी से एक वादा किया, सुनिएगा। स्वागत है। बिना सोचे ये कसमें तोड़ देना, बिना सोचे ये कसमें तोड़ देना। वाह वाह कर रहे हो, यहाँ मैं अपना दर्द गा रही हूँ, आप वाह वाह कर रहे हो। बिछड़ के तुमको कैसा लग रहा है, तुम्हें भी मेरी तरह लग रहा है, हमारी जान निकली जा रही है, तुम्हें ये शेर अच्छा लग रहा है। बिना सोचे ये कसमें तोड़ देना, कलाई आसरे की मोड़ देना, खुशी में आप
अड़चन बनूं तो खुशी में आपकी, अड़चन बनूं तो उसी पल आप मुझको छोड़ देना, उसी पल आप मुझको छोड़ देना। और देखिए हमारे घरों में जब बुजुर्ग नहीं होंगे तो कैसी स्थिति होगी। जब एक बच्चा अपने गांव से बाहर शहर पढ़ने जाता है, वो अपना गांव छोड़कर जाता है और वहां पर बस जाता है। गांव में बसता है एक बुजुर्ग और उसका घर, तो वो ये सोचता है कि जब मैं नहीं रहूंगा मेरे घर की क्या स्थिति होगी। मैं पंक्तियां आप तक पहुंचाती हूँ। मैं आज के दौर की बात कर रही हूँ। जब एक पिता अपने बच्चे से पूछता है कि तुम इतने परेशान क्यों नजर आ रहे हो, तुम बताओ मुझे तुम्हें क्या परेशानी है, तो बच्चा जवाब देता है कि पापा ये मेरी प्रोफेशनल लाइफ के टेंशन है, आप क्या समझोगे, आप एक मामूली से किसान हो। तब मैंने लिखा कि बाप किसानी करता है और बेटा दफ्तर जाता है, बाप किसानी करता है और बेटा दफ्तर जाता है, पानी जितना फैला हो पर बांध से रुक कर जाता है, जितने भी ऊंचे हो जाओ याद मगर इतना रखना, सर जितना ऊंचा हो दरवाजे से झुक कर जाता है। हमारा घर कहाँ तब घर रहेगा। सदी के महान नायक रहे किशोर कुमार जी। जब उनके घर जाना हुआ, खंडवा में स्थित उनका घर है जहां वो रहते थे, बहुत ही टूटी फूटी स्थिति है उस घर की। तब मुझसे कुछ पंक्तियां हुई, मैं आप तक पहुंचाती हूँ। वहां एक घर था टूटा फूटा और बस एक नौकर था। हमारा घर कहाँ तब घर रहेगा, हमारे घर में बस नौकर रहेगा, जड़े पेड़ों की घर को घेर लेंगी, हमारे बाद सब खंडर रहेगा, हमारे बाद सब खंडर रहेगा। और कुछ पंक्तियां मैं आप तक पहुंचाती हूँ। अक्सर हमें लोगों की वैल्यू, उनकी कीमत तब होती है जब वो हमारे जीवन से चले जाते हैं। उसी रंग की कुछ पंक्तियां और आप तक पहुंचाती हूँ, सुनिएगा। मोती तुम्हारे हाथ में आकर फिसल गया, मोती तुम्हारे हाथ में आकर फिसल गया, तुम सोचते हो पाँव का कांटा निकल गया, तुम सोचते हो पाँव का कांटा निकल गया, ऐसा हमारा दिल था अज़ियत भी सह गए। अज़ियत मतलब कष्ट, यातना। ऐसा हमारा दिल था अज़ियत भी सह गए, ये प्यार असल में हमें यूं भी निगल गया, ये प्यार असल में हमें यूं भी निगल गया। और देखिए जब एक स्त्री अपने जीवन में प्रेम की पहली छुअन को महसूस करती है तब कैसा लगता है। मेरी बहनें माता यहाँ पर बैठी हुई हैं, मैं पंक्तियां निवेदित करती हूँ, सुनिएगा। स्वागत है मनीषा जी। जैसे ही छुई बाली उंगलियों ने आपकी, जैसे ही छुई बाली उंगलियों ने आपकी, ऐसा लगा कि कान में सोना
पिघल गया, ऐसा लगा कि कान में सोना पिघल गया। देखिए, कम से कम थोड़ी बहुत प्रतिक्रिया तो मैं आपसे चाहती ही हूँ। आप लोग जो, मैं समझ रहा हूँ कि 3 बज गए हैं और आप थके भी हैं, लेकिन कहीं आपकी थकान के चक्कर में एक अच्छे कवि की कविताओं का कहीं आप तक पहुंचना ना रुक जाए, इसलिए ये जरूरी है कि एक बार आप जागकर उठकर मंडा का समर्थन करें। इतनी प्यारी मीठे गीत सुनाने वाली कवित्री शायद ही आपको फिर दोबारा सुनने कुछ लोगों को देखकर तो मुझे ही नींद आने लगी, ऐसा करवट लेकर कर बिल्कुल सुन रहे हैं। मैंने तो ऐसा कवि सम्मेलन में देखा नहीं कि बिल्कुल ऐसे करवट लेके भी कोई मुझे सुनेगा, पर ठीक है, ताली नहीं बजा सकते, मैं जानती हूँ आपकी भुजाओं को कष्ट होगा, मुंह से वाह वाह तो कर ही सकते हैं। सुनिएगा जी, आप अकेले लोड मत लीजिए, ये जिम्मेदारी आपके नाजुक कंधों पर पड़ेगी तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। आप सभी मेरा साथ देंगे तो मुझे लगेगा कि थोड़ा सा जबलपुर यहाँ पर छूट गया और थोड़ा सा भागलपुर में अपने साथ ले जाऊंगी, तो कम से कम इतना समर्थन तो मैं चाहती ही हूँ। मैं एक होली का गीत सीधे सीधे आप तक पहुंचाना चाहती हूँ। गीत के 4 बंद हैं और हर बंद में आपको ईश्वर की अनुभूति होगी, ये मेरा दावा है, पर आप किस ईश्वर को कौन सी जगह देते हैं ये आपके ऊपर निर्भर करता है। सुनिएगा। पिया मोहे धीरे रंग लगाओ, हाँ पिया मोहे धीरे रंग लगाओ, हाँ पिया मोहे धीरे रंग लगाओ, इन नाजुक गालों पे सजना, इन नाजुक गालों पर सजना, थोड़ा तरस तो खाओ, अरे थोड़ा तरस तो खाओ, पिया मोहे धीरे रंग लगाओ, हाँ पिया मोहे धीरे रंग लगाओ, चूनर रंगली मेहंदी रंगली अंग अंग पीके रंग से, अरे चूनर रंगली मेहंदी रंगली अंग अंग पीके रंग से, पीले लाल गुलाल से रंगा मैंने अपने ढंग से, अरे पीले लाल गुलाल से रंगा मैंने अपने ढंग से, अब की होली में मेरे सजना, अब की होली में मेरे सजना, संग संग रास रचाओ, और संग संग रास रचाओ, पिया मोहे धीरे रंग लगाओ, हाँ पिया मोहे धीरे रंग लगाओ। और गीत का दूसरा बंद रख रही हूँ, सुनिएगा। कान्हा भी राधा संग खेले बरसाने में होली, कान्हा भी राधा संग खेले बरसाने में होली, बोले राधा ना करियो मुझसे तू आंख में चोली, बोले राधा ना करियो मुझसे तुम आंख में चोली, राधा इन गालों पर मुझसे, अरे राधा इन गालों पर मुझसे इंद्रधनुष बनवाओ, इंद्रधनुष बनवाओ, पिया मोहे धीरे रंग लगाओ, हाँ पिया मोहे धीरे रंग लगाओ, इन नाजुक गालों पर सजना, थोड़ा तरस तो खाओ, थोड़ा तरस तो खाओ, पिया मोहे धीरे रंग लगाओ, पिया मोहे धीरे रंग लगाओ। और देखिए, रंग सिर्फ वो नहीं होते जो आपके गाल पर सजते हैं, किसी गरीब की जिंदगी में भी रंग आ जाए तब होंगे होली के असली मायने। मैं एक किसान की बेटी हूँ और मेरा ये दायित्व बनता है कि मैं ये बंद आप तक पहुंचाऊं। स्वागत है मन का। यहाँ पर 70% लोग व्यापारी वर्ग के लोग बैठे होंगे, पर मुझे ये यकीन है कि 30% किसान भी यहाँ पर बैठे होंगे। मैं आपकी आवाज बुलंद करना चाहती हूँ। मेरे पिता किसान हैं, मैंने उनसे पूछा कि आपका पसंदीदा रंग कौन सा है। उन्होंने जवाब दिया कि जो रंग मेरे खेतों में आ जाए वो मेरा पसंदीदा रंग हो जाता है। तो मैं बंद पढ़ती हूँ, सुनिएगा। लहराती ठिलाती मुस्काती खेतों की बाली,
लहराती, देश के किसानों के लिए इतनी तालियां, इतना ही साथ दो मेरा। लहराती खिलाती बल खाती खेतों की बाली, अरे लहराती इखलाती मुस्काती खेतों की बाली। दाता अन्न के दाता की झोली ना जाए खाली, अरे दाता अन्न के दाता की झोली ना जाए खाली। नीले अंबर से धरती, नीले अंबर से धरती बोली पानी बरसाओ, बोली पानी बरसाओ। पिया मोह धीरे रंग लगाओ, हाँ पिया मोह धीरे रंग लगाओ। गीत का अंतिम बंद प्रेषित कर रही हूँ। रंग बहुत खूबसूरत होते हैं पर कुछ रंग महत्वपूर्ण भी होते हैं। देखिएगा कि कौन से रंग और महत्वपूर्ण है हमारे जीवन में। अंतिम बंद प्रेषित कर रही हूँ, सुनिएगा। अब की होली में अपनी आंखों में लाओ पानी, अब की होली में अपनी आंखों में लाओ पानी। याद करो वीरों की गाथा, याद करो कुर्बानी, याद करो वीरों की गाथा, याद करो कुर्बानी। सब रंगों से बड़ा तिरंगा, सब रंगों से बड़ा तिरंगा, इसको शीश नवाओ, इसको शीश नवाओ। पिया मोह धीरे रंग लगाओ, हाँ पिया मोह धीरे रंग लगाओ। इन नाजुक गालों पर सजना थोड़ा तरस तो खाओ, और थोड़ा तरस तो खाओ। पिया मोह धीरे रंग लगाओ, हाँ पिया मोह धीरे रंग लगाओ। ताली बजाओ। आपकी इजाजत हो तो कुछ थोड़ा बहुत और सुनाओ। बिल्कुल सुनाइए, बिल्कुल सुनाइए। क्या? अच्छा, नादानियाँ आपको याद है? अच्छा, वो एक गजल है, उसके लिए कह रहे हैं नादानियाँ। अच्छा, आप कह रहे हैं तो मैं पढ़ देती हूँ और सुनिएगा। उसकी भूमिका में मैं इतना ही कहना चाहती हूँ कि चलो शीशे का हम एक घर बना लें। अधूरी मोहब्बत के नाम एक गजल है, आप सुनेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। चलो शीशे का हम एक घर बना लें, मगर उससे भी पहले डर बना लें। मोहब्बत टूट के कर लें किसी से, मोहब्बत टूट के कर लें किसी से, फिर उसके बाद दिल पत्थर बना लें, फिर उसके बाद दिल पत्थर बना लें। मोहब्बत टूट के कर ले किसी से, फिर उसके बाद दिल पत्थर बना ले। वाह वाह, क्या बात। शहर के शोर में वीरानियां है, शहर के शोर में वीरानियां है। यहाँ तुम हो मगर तन्हाइयां हैं। शहर के शोर में वीरानियां है। यहाँ तुम हो मगर तन्हाइयां हैं। वहीं पे बैठ के अरसा गुजारूं, वहीं पे बैठ के अरसा गुजारूं, वहीं पे बैठ के अरसा गुजारूं। जहाँ तेरी मेरी परछाइयाँ हैं, वहीं पे बैठ के। और इश्क में नादानियाँ देखिए। उसी से रूठ कर उसको मनाना, उसी से
उसको मनाना, उसी से रूठ कर उसको मनाना, दिलों की तो यही नादानियां हैं, उसी से रूठ कर। और बेताबियां देखिए, इश्क में शिकायत देखिए, नहीं करता मिलन का मन तुम्हारा, नहीं करता मिलन का मन तुम्हारा, मुझे ही क्यों भला बेताबियां हैं, नहीं करता मिलन का मन तुम्हारा, मुझे ही क्यों भला बेताबियां हैं। कभी माँ की हथेली चूम लेना, कभी माँ की हथेली चूम, प्रेमिका की हथेली तो सब चूम सकते हैं, कभी माँ की हथेली चूम कर देखिए। कभी माँ की हथेली, कभी माँ की हथेली चूम लेना, कभी माँ की हथेली चूम लेना, बड़ी माँ की रही कुर्बानियां हैं, कभी माँ की हथेली चूम लेना, बड़ी माँ की रही कुर्बानियां हैं। और इस गजल का अंतिम शेर, और फिर मैं अपनी जगह पर बैठ जाऊंगी। कम से कम यहाँ पर आप मोहब्बत देंगे मुझे, अपना प्रेम देंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। क्या बात, अधूरी मोहब्बत के नाम है ये शेर, तो सुनिएगा। जिंदगी में एक न एक बार मोहब्बत भी होती है और एक न एक बार दिल भी सबका टूटता है। चलो एक दूसरे को भूल जाए, चलो एक दूसरे को भूल जाएं। तुम बिन जीवन पल भर भी आबाद नहीं हो सकता है, तुम बिन दिल ये दिल ही है, दिल शाद नहीं हो सकता है, तुमसे मिलना दुनिया का सबसे सुंदर है आलिंगन, तुमसे बिछड़न से बढ़कर अवसाद नहीं हो सकता है। क्या बात है। चलो एक दूसरे को भूल जाएं, चलो एक दूसरे को भूल जाएं, जहां में और भी बर्बादियां हैं। बहुत आभार, बहुत धन्यवाद।